Hello students. So I believe you must have seen the previous video in which we have started our third unit. We completed the first chapter, that was public sector and private sector. Today we will study the second chapter of your third unit, that is related to global enterprises. Global, this word itself gives you the meaning that this topic is related to such businesses which are not limited to a particular country. But when our country exchanges goods and services with other countries, then we call it global enterprise. In global enterprise, you can see multinational companies, joint ventures. Multinational, by the name, multi means more than one, nation means when two or more than two countries are involved in a business. So now we will see one by one what is this. We are not going to go on very details. We will just have an overlook because this in your books, these topics are given in much detail. Whatever topics or whatever things I am going to tell you today, only that you have to learn. First topic you will see in your book is MNCs, multinational companies. You must have heard this name several times, MNCs, multinational companies, somebody is getting job in multinational company, because after globalization, like we have studied, that you must have studied in your previous classes that globalization happened in 1991 when economic reforms came into being. Globalization means there was free trade between countries. So when through globalization, different countries started moving into different countries for the sake of business. Now for example, your country have abundance of labor. Every country has some of the other things in abundance. Abundance means बहुत ज़्यादा होना, जो आपके लिए आपकी ज़रूरत से ज़्यादा हो. Like we have much of natural resources and human resources too. Other countries they don't have that much resources, so they can use our resources and in return we will get a good advantage of good profit and good money in return. So this is for mutual benefit of both the countries. We are providing them the resources they need. They are giving us employment. They are giving us foreign capital. So there are a number of benefits for both the countries who are involved in this such business. So multinational companies, as you can see, the meaning of multinational company. A multinational company is that company which is registered in one particular country, but whose products are produced and sold in various other countries. Means in multinational companies, the headquarter or the head office of a multinational company is in one country, the host. It's called the host country and home country. Home country means where the main head office of the business is there, that is known as the head office of the country, that is, because it is home for them, it is home country. And in whichever countries, different countries, they are holding their business, the business is running in other countries, those countries are known as host country. Host ka matlab kya hota hai, jahan pe aap as a guest jaate ho. To jis jaise for example American, some American country, company is doing their business in our country also, in India also. So we are host country and they are home country. But if our, for example, if some businessman from India, he wants to do a business in America or in any other country, so for him India is home country because he is from India and his head office in India. But in whichever country he is doing the business, that country is host country for that particular individual. ठीक है? तो इसमें क्या होता है? Headquarter तो एक country में होता है, जो home country होती है, और जितने भी अलग-अलग countries में उसका business setup होता है, वहाँ पे उनका अलग office होता है, जिसको हम जो वहाँ का branch office जिसको कहते हैं, वो होता है branches होती हैं. सब देखेंगे, they are also a global corporation. तो हम global enterprise इसी को बोल देते हैं, because global and multinational means one and the same thing. Now you come directly to the features of MNC. What are the features? Feature first is centralized management. Centralized का मतलब होता है जब सारी powers, the decision making powers are in one hand. Now as I have told you that there is a head office in home country. जितने भी decision लिए जाते हैं, for example अगर आप इंडिया में कोई business कर रहे हैं, now you want to expand your business, आप अमेरिका में भी अपनी एक branch खोल लेते हैं अपनी business की, तो आपके लिए home country इंडिया है, branch और host country अमेरिका है जहाँ पे आपकी एक और branch है,
बट आपके जितने भी डिसीशन लिए जाते हैं ऑल दोज डिसीशंस आर टेकन इन योर होम कंट्री इन द हेड ऑफिस. तो सारे पावर्स जो है वो एक जगह सेंट्रलाइज्ड है. सेंट्रलाइज्ड मतलब सेंटर का पता नहीं क्या होता है, जो सेंटर सर्कल का सेंटर होता है वहां से सारे रेडियस निकलते हैं, वहां से सारे उस पर्टिकुलर सेंटर से ही आप सर्कल ड्रॉ करते हो ना. तो वो सेंटर मतलब हर चीज एक जगह पर होना. तो वहां जब बिजनेस के जितने भी डिसीशन लिए जाते हैं वो एक एक ही जगह से एक ही ऑफिस से लिए जाते हैं, दैट इज द हेड ऑफिस. उसको हम कहते हैं सेंट्रलाइज्ड मैनेजमेंट. तो एमएनसी में क्या होता है, सेंट्रलाइज्ड मैनेजमेंट. सेकेंड पॉइंट है वर्ल्ड वाइड स्प्रेड ऑफ बिजनेस. बिजनेस का वर्ल्ड वाइड स्प्रेड, वर्ल्ड वाइड मतलब इट इज बियॉन्ड अ कंट्रीज बाउंड्री. मतलब एक कंट्री में नहीं, जैसे हमने पढ़ा था देर आर थ्री टाइप्स ऑफ ट्रेड, आपने पढ़ा था एक पढ़ा था दो हमने ट्रेड होम ट्रेड एंड फॉरेन ट्रेड. होम ट्रेड में आपने पढ़ा था एक लोकल ट्रेड होता है जो आपकी सिटी में होता है, एक स्टेट ट्रेड होता है जो आपके पर्टिकुलर स्टेट में होता है, और एक नेशनल होता है जो पूरी कंट्री में होता है. बट वेर इट इज बियॉन्ड योर कंट्रीज बाउंड्री, जब आप दूसरी कंट्री के साथ कोई एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज करते हो, ट्रेड करते हो, तो देन दैट इज नोन एज मल्टीनेशनल और वर्ल्ड वाइड ट्रेड. वर्ल्ड वाइड मतलब पूरे वर्ल्ड में आप कहीं भी कर सकते हैं, ठीक है. सिर्फ ट्रेड का नहीं, मैन्युफैक्चरिंग का भी होता है. जरूरी नहीं है कि हम प्रोडक्शन इंडिया में करें और बाहर सामान बेचें, दैट इज ऑल्सो मल्टी, दैट इज ऑल्सो इंटरनेशनल ट्रेड. बट इफ वी आर सेटिंग अप अवर मैन्युफैक्चरिंग other country, that is also, that can also happen, and that is also among this global enterprises. Third is better quality product. अब क्योंकि आपका जो आप business कर रहे हो वो आप world wide कर रहे हो, मतलब आपका product सिर्फ एक country में या एक जगह या एक state में नहीं बिक रहा, आपका product पूरे country में बिक रहा है. So you always have to provide good quality product. अगर आपकी product की quality अच्छी नहीं होगी then it won't be in demand in other countries. Because everyone wants that जो भी product अगर दूसरी country से आप import कर, जैसे अगर India कुछ भी बाहर से import करता है तो best quality करेगा, क्योंकि अगर हल्की फुल्की quality तो उसको अपनी country में भी available हो जाएगी. But when somebody is going for an international market, somebody is going for imports, they will always demand for good quality product. तो इसीलिए यहाँ पे MNCs होती है, they are always involved in good quality products. Their products are always of high quality. Large size, they are very big sized because they are not in a particular country, not in a particular state, but it is worldwide business. ये बहुत बड़ा expansion होता है business का, तो इसलिए business बहुत large scale का होता है, ठीक है. ऐसा नहीं है कि आप छोटा मोटा business करके आप multinational company खोल लेते हो, it is a very huge type of business. Access to international market, international market मतलब global market, मतलब किसी भी अगर आप पूरे कंट्री पूरे वर्ल्ड का मार्केट जोड़ लो तो आप कहीं, जैसे आप अगर जींस में अगर कोई चीज़ बेचो तो आप सिर्फ जींस के मार्केट तक लिमिटेड हो, लेकिन अगर आप मल्टीनेशनल कंपनी चला रहे हो देन यूर मार्केट इज डोंट हैव अ बाउंड्री, यू हैव अ इंटरनेशनल मार्केट. मीन्स इन डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज योर प्रोडक्ट इज बीइंग सोल्ड, सो यू हैव अ ह्यूज मार्केट. एंड द लास्ट इज स्पेशल अटेंशन टू एडवर्टाइजमेंट, बिकॉज यू हैव टू गिव इन्फॉर्मेशन. जो आपने पढ़ा था हिंड्रेंस ऑफ इन्फॉर्मेशन को आप इम्प्रूव करता है एडवर्टाइजमेंट. लोगों को आपके प्रोडक्ट के बारे में कैसे पता चलेगा अगर आप ऐड नहीं करोगे. तो एडवर्टाइजमेंट इज वेरी नेसेसरी फॉर एन एमएनसी. जब तक एक एमएनसी अच्छा एडवर्टाइजमेंट नहीं करेगी, लोगों तक इन्फॉर्मेशन नहीं पहुंचेगी, तो उसका प्रोडक्ट की डिमांड नहीं होगी अलग अलग कंट्रीज में. वेट इसेंशियल दैट शुड गिव अ ह्यूज अमाउंट ऑफ अटेंशन ओवर एडवर्टाइजमेंट, ठीक है. अब इसके बाद आप आ जाइए सीधा इसके एडवांटेजेस पे, इसके क्या क्या फायदे होते हैं. अब आपको पता है इतना बड़ा बिजनेस है, इतना ह्यूज बिजनेस है, इतने अच्छे क्वालिटी प्रोडक्ट देता है, तो इसके बहुत सारे अच्छे एडवांटेजेस भी होंगे, फायदे भी होंगे. तो फर्स्ट इसका क्या है, इंक्रीज इन फॉरेन इन्वेस्टमेंट. फॉरेन इन्वेस्टमेंट में इंक्रीमेंट होता है. फॉरेन इन्वेस्टमेंट क्या होता है, जब आपकी आप अपने किसी भी कंट्रीज के साथ डील करते हो तो आप एक फॉरेन कैपिटल आपके पास आती है. सपोज इंडिया अगर अमेरिका से डील करता है, अमेरिका से कोई चीज़ अगर अमेरिका हमारी कंट्री में इन्वेस्ट करता है, यहाँ पे अपना बिजनेस ओपन करता है, तो ऑब्वियसली वो यहाँ पे अपनी करेंसी से, वो अपनी करेंसी यहाँ लाएगा, हम उसके एक्सचेंज में उसको अपना बिजनेस जो भी वो, लेकिन जब वो अपनी करेंसी लाएगा तो वो करेंसी हमारी फॉरेन एक्सचेंज हो जाएगी, तो वो हमारा फॉरेन एक्सचेंज हमारे फॉरेन रिजर्व जो है वो इंक्रीज होगी. एंड इट इज़ अ वेरी एसेंशियल, बिकॉज जितना हमारे पास फॉरेन कैपिटल होगी उतना हम इम्पोर्ट कर पाएंगे. देखो ये चीज़ क्या होती है कि जितना हमारे पास जितनी ज़्यादा फॉरेन रिजर्व होता है, फॉरेन कैपिटल होती है, उतना ही हम इम्पोर्ट करते हैं. इम्पोर्ट का क्या मतलब होता है कि हम
जो यूएस डॉलर है उसमें भी पे करना पड़ेगा, तो वो हमारे पास आएगा कहाँ से? अगर हमारे पास अच्छा इन्वेस्टमेंट आएगा, फॉरेन इन्वेस्टमेंट आएगा, तो हमारे पास अच्छा फॉरेन कैपिटल आएगा जिससे हम इजीली अपनी जरूरत की चीजें मंगा सकते हैं। तो इट इज वेरी एसेंशियल कि अगर हमारे पास अच्छा फॉरेन स्ट्रांग फॉरेन एक्सचेंज नहीं होगा, स्ट्रांग फॉरेन रिजर्व नहीं होगा, तो हम बहुत ज्यादा इम्पोर्ट नहीं कर पाएंगे अपनी जरूरत की चीजें। सो इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट बेनिफिट ऑफ एमएनसी कि जितने ज्यादा एमएनसी इंडिया में इन्वेस्ट करेंगे उतना हमारा फॉरेन कैपिटल इंक्रीज होगा। इंक्रीज इन एम्प्लॉयमेंट, अगर अमेरिका का कोई कंपनी आके हमारे यहाँ अपना अपनी यूनिट डालती है, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट डालती है, यहाँ पे कोई बिजनेस चला रही है, सो जो भी लेबर उसमें काम, दे वोंट ब्रिंग ऑल द लेबर फ्रॉम देयर कंट्री, बल्कि वो इंडिया में करते ही इसलिए है बिकॉज दे नो कि इंडिया हैज अ लॉट ऑफ लेबर एंड फ्री, नॉट फ्री बट वेरी चीप लेबर, दैट इज वाई दे कम हियर एंड इन्वेस्ट देयर कैपिटल, बिकॉज दे नो कि दे विल गेट चीप लेबर हियर जो कि वहाँ पे अवेलेबल नहीं है। तो इसलिए यहाँ पे लोगों, अब हमारे पास अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा है, तो ये हमारे लिए प्लस पॉइंट हो जाता है बिकॉज वेन सच बिग कंट्री, सच बिग कंपनीज इन्वेस्ट इन इंडिया, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट खोले जाते हैं, तो हमारे लोगों को काम मिलता है, एम्प्लॉयमेंट खत्म होती है, अनएम्प्लॉयमेंट है, अनएम्प्लॉयमेंट में हमारी थोड़ा सा कमी आती है, रिड्यूस होता है। प्रॉपर यूज ऑफ रिसोर्सेज, हमारे रिसोर्सेज का प्रॉपर यूज होता है। अगर हमारे पास कोई रिसोर्स है, रिसोर्स जैसे ह्यूमन रिसोर्स, जैसे लेबर है, कोई ह्यूमन रिसोर्स है, या हमारे पास कोई ऐसी चीज़ है जो बहुत अबंडेंस में है, कोई मिनरल्स हैं, कुछ भी है जो हमारे पास इतना ज़्यादा है कि हमारे यूज से भी बहुत ज़्यादा है, इट इज एन अबंडेंस, मतलब बहुत ज़्यादा है, बल्क में है, वी कैन नॉट यूज इट इनफ, तो हमारे लिए वो वेस्ट है जो बचा हुआ है। लेकिन वही चीज़ अगर दूसरी कंट्री यूज करती है तो हम उससे पैसा कमा सकते हैं। तो एक तरफ क्या होता है, अगर करेंसी नहीं आएगी तो क्या होगा, इट विल गो वेस्ट, बट इफ दे विल कम, दे विल यूज इट एंड दे विल पे फॉर अस, पे टू अस फॉर दोज रिसोर्सेज, सो इससे हमारा फायदा होता है। तो इसलिए हमारे और हमारे रिसोर्सेज का प्रॉपर यूज होता है, ठीक है। टेक्निकल डेवलपमेंट, जब वो लोग, जब हम ग्लोबल एंटरप्राइज की बात करते हैं या मल्टीनेशनल कंपनीज की बात करते हैं, तो इट इज अबाउट एवरीथिंग, अबाउट ट्रेड ऑल्सो, अबाउट द प्रोडक्शन ऑल्सो, एंड ऑल्सो अबाउट टेक्निकल और टेक्नोलॉजी ट्रांसफर, अच्छी टेक्नोलॉजी बाहर से आती है। वेन दे विल कम, अगर वो हमारे यहाँ मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाएंगे तो ऑब्वियसली दे विल यूज द लेटेस्ट मशीनरी, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी, तो वो हमारे लोगों को पता चलेगी, हमें उसके बारे में पता चलेगा, तो उससे हमारा भी फायदा होगा, हमारा टेक्निकल डेवलपमेंट होगा, क्योंकि अल्टीमेटली द पीपल इन इंडिया विल बी यूजिंग दैट टेक्नोलॉजी एंड विल बी लर्निंग फ्रॉम इट, ठीक है। एंड ऑफ लोकल मोनोपोली, लोकल मोनोपोली का एंड होता है। लोकल मोनोपोली क्या होती है, जैसे कि मोनोपोली मैंने आपको बताया था इन द लास्ट वीडियो ऑल्सो कि मोनोपोली का मतलब होता है एकाधिकार, व्हेन यू आर द वन पर्सन वन सेलर एंड देयर आर मेनी बायर्स। अब अगर इंडिया में ऐसा है कि कोई एक पर्टिकुलर कंपनी ही प्रोडक्ट बनाती है, तो उसकी मोनोपोली है, तो जैसे मैंने आपको बताया था मोनोपोली का सबसे बड़ा नुकसान होता है कि जो सेलर होता है उसको पता होता है कि आई एम ओनली सेलर इन द कंट्री, और हम कंट्री बात कर रहे हैं कि द कंट्री आई एम ओनली वन हु प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर दिस प्रोडक्ट, तो वो उसके मुंह मांग की कीमत वसूलता है, अपना प्राइस फिक्स करता है, बिकॉज उसको पता है कि जो भी मैं मांगूंगा मुझे मिलेगा। लेकिन अगर कोई एमएनसी आती है और वही प्रोडक्ट बनाती है जो वो बना रहा था, तो उसकी मोनोपोली खत्म हो जाती है। इससे क्या फायदा होता है, इससे कंज्यूमर्स को फायदा होता है, बिकॉज अब जो हमारा लोकल, जो हमारा मोनोपोली थी, जो हमारे पास जो वो बिजनेसमैन था जिसकी मोनोपोली थी, उसकी मोनोपोली नहीं रही, तो उसको अपने रेट गिराने पड़ेंगे, जिससे कि क्योंकि अब उसके पास कॉम्पिटिशन आ गया। जब कॉम्पिटिशन आता है, जितना कॉम्पिटिशन बढ़ता है कंज्यूमर्स को अपना फायदा होता है, क्योंकि जब कॉम्पिटिशन होता है तो हर कोई अपने रेट क्वालिटी अच्छी करता है जिससे कि मेरी क्वालिटी लोगों को पसंद आए, और रेट कम करता है जिससे कि लोग मेरी चीज़ खरीदे। तो जितना कंपटीशन बढ़ता है उतना फायदा कंज्यूमर से होता है, उसको अच्छे प्रोडक्ट मिलते हैं कम रेट में, ठीक है। मैनेजरल डेवलपमेंट, जब मल्टीनेशनल कंपनीज आती हैं, जैसे मैंने आपको बताया टेक्निकल डेवलपमेंट होता है, उसी तरह मैनेजरल डेवलपमेंट भी होता है। जो हमारे मैनेजर्स हैं वो एक अच्छी किसी अच्छी कंट्री की किसी अच्छी वर्कर्स के साथ या किसी अच्छे मैनेजमेंट के साथ काम करते हैं, तो हमारे मैनेजर्स को भी अच्छी उनकी डेवलपमेंट होती है, कुछ नई चीज़ें सीखते हैं। एंड द लास्ट इज इंक्रीज इन एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट में हमारा इंक्रीजमेंट होता है, क्योंकि अगर एमएनसी आके हमारा बिजनेस करती है तो वो ऑब्वियसली बाहर सामान बेचती है, तो उससे हमारा भी फायदा होता है, थोड़ा उनका शेयर हमें भी मिलता है, ठीक है। अब अगर फायदे तो नुकसान भी ऑब्वियसली होंगे, नथिंग इज देयर विद ओनली एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस ऑल्सो एग्जिस्ट, तो इसके भी कुछ डिसएडवांटेजेस हैं। फर्स्ट डिसएडवांटेज आप देखिए है डेंजर फॉर डोमेस्टिक इंडस्ट्री, जो हमारी डोमेस्टिक इंडस्ट्री है, जैसे इंडिया की, अगर हम इंडिया की बात करें, इफ सम
अमेरिकन कंपनी कम हियर एंड ओपन अ मैन्युफैक्चरिंग यूनिट सेल्स देयर प्रोडक्ट, उससे क्या होता है जो एग्जिस्टिंग, जैसे हमने पहला पॉइंट पढ़ा था कि मोनोपोली को तोड़ती है, हमारे डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज के लिए कॉम्पिटिशन लेके आती है, ऐसे ही अब ये तो मोनोपोली की बात है तो हम उसको फायदे में ले लिया कि मोनोपोली टूटती है तो कंज्यूमर्स को फायदा होता है, लेकिन ऐसे भी कुछ बिजनेस होते हैं, ऐसे भी इंडस्ट्रीज होती है जिसे मोनोपोली नहीं होती, बहुत सारे ऑलरेडी एग्जिस्टिंग मैन्युफैक्चरर्स हैं, और अगर एक और आ गया बाहर से तो उससे जो हमारे एग्जिस्टिंग हमारे कंट्री के मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको नुकसान होता है, क्योंकि लोग एमएनसी अच्छे प्रोडक्ट के लिए, क्योंकि ऑब्वियसली एमएनसी जो लाती है प्रोडक्ट वो उनकी अच्छी हाई क्वालिटी के होते हैं, तो क्या होता है कि कंज्यूमर्स जो है उनकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं बिकॉज वो एडवर्टीजमेंट भी बहुत करते हैं जैसे हमने पढ़ा फीचर्स में, तो इसलिए हमारी जो डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स होते हैं उनको इससे नुकसान हो सकता है, उनकी सेल कम हो सकती है, ठीक है। नेक्स्ट है रिपैट्रिएशन ऑफ प्रॉफिट। रिपैट्रिएशन का प्रॉफिट का मतलब होता है कि हमारा प्रॉफिट दूसरी कंट्री में चले जाना। अब जैसे अमेरिकन कंपनी, अमेरिकन जो भी बिजनेसमैन है उसने इंडिया में आके कंपनी खोली, यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग की, यहाँ की लेबर यूज़ की, यहाँ के रिसोर्सेज यूज़ किए, उससे प्रॉफिट कमाया, नो डाउट उसने एक हिस्सा हमें भी दिया, नो डाउट हमें हमारी कंट्री को अच्छे प्रोडक्ट मिले, नो डाउट कि हमारे लोगों को काम मिला, लेकिन जो प्रॉफिट उसने हमारी कंट्री में रहकर कमाया वो प्रॉफिट वो अपनी कंट्री में लेके जाएगा ऑब्वियसली, ठीक है। तो ये होता है कि जो प्रॉफिट है वो सारा हमारी कंट्री को नहीं मिलता, कुछ प्रॉफिट जो प्रॉफिट है उसका एक हिस्सा, बड़ा हिस्सा वो अपनी कंट्री हमारी कंट्री से बाहर चला जाता है। नेक्स्ट है इंटरवेंशन इन लोकल पॉलिटिक्स। लोकल पॉलिटिक्स में इंटरवेंशन का मतलब है कि जब कोई एमएनसी आती है तो वो यहाँ की गवर्नमेंट के साथ अच्छे एक रैपर बना लेती है, बिकॉज दे नीड सपोर्ट ऑफ लोकल गवर्नमेंट, तो वो लोकल गवर्नमेंट के साथ, स्टेट गवर्नमेंट के साथ अच्छी एक रैपर बनाती है, गवर्नमेंट उसका साथ देती है बिकॉज गवर्नमेंट को भी लगता है कि इनके आने से हमारी कंट्री का फायदा होगा, लेकिन धीरे धीरे जब उनके यहाँ पैर जम जाते हैं देन दे स्टार्ट टेकिंग एडवांटेज ऑफ, फिर वो गवर्नमेंट से कुछ एडवांटेजेस लेने लगती है और उसमें इंटरफेयर करने लगती है। एक्सप्लॉयटेशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज, कई बार नेचुरल रिसोर्सेज का एक्सप्लॉयटेशन भी होता है, कई बार शुरू में तो ये होता है कि वो लोग यूज कर रहे हैं, बाद में उसका मिसयूज भी कर सकते हैं, एंड लास्ट इज नो वन बेनिफिट टू पुअर पीपल, पुअर पीपल को कोई बेनिफिट खास नहीं होता, सिर्फ इतना जरूर होता है कि उनको एम्प्लॉयमेंट मिल जाती है, लेकिन जो अमीर जो है वो अमीर होते चले जाते हैं, क्योंकि एमएनसी में मोस्टली जो एमएनसी में वही इन्वेस्ट करता है, यहाँ पे भी उन्हीं के साथ काम होता है, जो अब एमएनसी जो खोलेगा वो ऑब्वियसली बहुत रिच है तो उनको ही फायदा से ज़्यादा होता है, लेकिन जो गरीब हैं उससे, क्योंकि वो तो प्रोडक्ट भी नहीं खरीद पाते, क्योंकि इनके जो प्रोडक्ट होते हैं वो इतनी हाई क्वालिटी के होते हैं, उनका रेट भी ऑब्वियसली, उनका प्राइस भी हाई होता है, तो पुअर लोग वो अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट यूज़ भी नहीं कर पाते क्योंकि वो अफोर्ड नहीं कर सकते, ठीक है। तो पुअर लोगों को इससे कोई खास फायदा नहीं होता, क्लियर बेटा। तो यहाँ पे आपको एमएनसी में इतना करना है, एमएनसी की आपने मीनिंग कर लिया, फीचर्स कर लिए और उसके एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस। अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है आप आ जाइए 165 पे, जो कि है हमारा जॉइंट वेंचर। जॉइंट वेंचर मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, इट इज मोर और लेस लाइक लिमिटेड, सॉरी पर्टिकुलर पार्टनरशिप, जो मैं आपको पर्टिकुलर पार्टनरशिप बताई थी कि जब हम एक पर्टिकुलर वेंचर या पर्टिकुलर काम के लिए पार्टनरशिप करते हैं और वो पर्पस पूरा हो जाते हैं, वो पार्टनरशिप खत्म हो जाती है, तो यहाँ पे जॉइंट वेंचर भी बनी है, लेकिन बिकॉज वी आर टॉकिंग अबाउट ग्लोबल एंटरप्राइजेस हियर, सो हियर जॉइंट वेंचर रेफर्स टू व्हेन वन कंपनी ऑफ अ पर्टिकुलर कंट्री एंड अनदर कंपनी ऑफ अनदर कंट्री कम टूगेदर। जब हमने पहले पढ़ा था प्राइवेट सेक्टर में, जो हमने जॉइंट वेंचर पढ़ा था, दैट वाज हमने पढ़ा था कि चलो एक मैं हो गई, एक आप हो, हम मिलकर कोई कर लिया इकट्ठे कोई काम फॉर म्यूचुअल बेनिफिट, बट हियर वी आर टॉकिंग अबाउट ग्लोबल एंटरप्राइजेस, सो इन ग्लोबल एंटरप्राइजेस जॉइंट वेंचर मींस व्हेन टू डिफरेंट कंपनीज ऑफ टू डिफरेंट कंट्रीज दे यूनाइट टुगेदर फॉर अ पर्टिकुलर पर्पस। जस्ट लुक एट द डेफिनेशन गिवन, व्हेन टू बिजनेस एंटरप्राइजेस agree to join together for a common objective and mutual gain, common objective मतलब एक ही aim के लिए दोनों काम कर रहे हैं और mutual gain दोनों का फायदा, mutual का मतलब होता है दोनों का फायदा, it gives rise to joint venture, these two business enterprises may be private, government owned or a foreign company। अब जो दो business हैं वो कैसे हो सकते हैं, private भी हो सकते हैं, government owned भी हो सकते हैं, कि कोई government जैसे private company sector का भी हो सकता है and for a foreign company। In international business, joint venture means, अब ये last जो line है आपको underline कीजिए, in international business, joint venture means to establish those type of enterprises in which both the domestic entrepreneur and the foreign entrepreneur are partners in ownership and management।
कि जो इंडिया का है एक कंट्री का है और जो दूसरी कंट्री का है, दोनों मिलकर जब काम कर रहे हैं, दोनों की ओनरशिप और मैनेजमेंट में पार्टनरशिप है। ओनरशिप का मतलब दोनों ने ही कैपिटल इन्वेस्ट किया हुआ है, और मैनेजमेंट मतलब दोनों ही मिलकर काम कर रहे हैं, मतलब रनिंग भी दोनों एक साथ मिलकर कर रहे हैं, मैनेजमेंट एडमिनिस्ट्रेशन और कैपिटल भी दोनों का इन्वेस्टमेंट है। मैंने बताया था ना ओनरशिप और मैनेजमेंट में डिफरेंस, ओनरशिप मतलब जो इन्वेस्ट करता है कैपिटल, मैनेजमेंट जो मैनेज करता है एडमिनिस्ट्रेटिव एक्टिविटीज में पूरी तरह से इन्वॉल्व रहता है। तो यहाँ पे दोनों ही कैपिटल भी इन्वेस्ट करते हैं और दोनों ही एडमिनिस्ट्रेटिव एक्टिविटीज में इन्वॉल्व होते हैं। दोनों का एम एक होता है, कॉमन ऑब्जेक्टिव होता है और म्यूचुअल गेन होता है, मतलब जो भी फायदा होगा दोनों आपस में पार्ट। क्लियर है बेटा? इसमें आपको सिर्फ इसका मीनिंग करना है। अब सीधे से बेनिफिट्स बताएंगे, इसके फायदे क्या है, इसके आपको फीचर्स वगैरह आपको शेयर करना है, सिर्फ इसका मीनिंग आपको समझ में आने कितना अंडरलाइन करवाया है, इसका मीनिंग है और इसके बेनिफिट्स देख लीजिए। फर्स्ट बेनिफिट है इजी एंट्री टू ओवरसीज मार्केट, कि अगर आप ओवरसीज, ओवरसीज मार्केट का मतलब है ग्लोबल एंटरप्राइज अगेन, या ओवरसीज का मतलब होता है जब आप अपनी कंट्री से दूसरी कंट्री से कुछ मार्केट में इन्वॉल्व है, जिसको हम इंटरनेशनल मार्केट बोल सकते हैं। तो ओवरसीज मार्केट में इजी एंट्री, मतलब अगर आप के पास बहुत ह्यूज अमाउंट ऑफ कैपिटल इन्वॉल्व, क्योंकि हमें पता है कि मल्टीनेशनल कंपनी अगर आपको चला खोलनी है या रन करनी है तो यू नीड अ ह्यूज कैपिटल, बट अगर आपके पास बहुत ज़्यादा कैपिटल नहीं है लेकिन फिर भी आप इंटरनेशनल मार्केट में एंटर करना चाहते हो, तो जॉइंट वेंचर आपके लिए बहुत अच्छा एक ऑप्शन है। बिकॉज इसमें क्या होगा, आप दूसरे के साथ मिलकर कर रहे हो, तो उसमें क्योंकि आप दूसरे कंट्री के साथ इन्वॉल्व हो, तो अगेन यू कैन हैव एक्सेस टू ग्लोबल मार्केट, ओवरसीज मार्केट, एंड यू डोंट हैव टू इन्वेस्ट टू मच बिकॉज यू बोथ विल इन्वेस्ट, एक पार्टनरशिप है तो दोनों मिलकर इसमें पैसा लगाओगे। तो आपके पास अगर कम पैसा है और फिर भी आप इंटरनेशनल मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो दिस इज अ वेरी गुड ऑप्शन। रिस्क इज मिनिमाइज, रिस्क कम हो जाता है, रिस्क मैंने आपको बताया था इज ऑलवेज इन्वॉल्व विद कैपिटल इन्वेस्टेड, जितना कैपिटल इन्वेस्टेड होगा उतना रिस्क बढ़ना जाएगा। अब यहाँ पे कैपिटल का क्या है, आधा आपने लगाया आधा किसी और ने लगाया है, तो आपका क्योंकि कैपिटल हाफ हो गया तो रिस्क भी हाफ हो गया, तो रिस्क कम हो जाता है। टेक्नोलॉजिकल बेनिफिट, दूसरी कंट्री का मिलकर आप करते हो तो आपको अच्छी टेक्नोलॉजी का भी बारे में पता चलता है, वो भी आपको फायदा हो जाता है, वो आपको एडवांस टेक्नोलॉजी आपको बेनिफिट उससे उसका मिलता है। कॉम्पिटेटिव स्ट्रेंथ, कॉम्पिटेटिव स्ट्रेंथ मतलब जब दो बिजनेस मिलकर काम करते हैं तो हर मुसीबत का सामना वो मिलकर कर सकते हैं, तो दो अच्छे बिजनेसमैन मिलते हैं अलग अलग कंट्रीज के तो उनकी स्ट्रेंथ बढ़ जाती है, वो दूसरों से ईजिली कम्पीट कर सकते हैं। लास्ट इज रिडक्शन इन कॉस्ट, कॉस्ट रिडक्शन होता है क्योंकि जब मिलकर आप काम कर रहे हो अपने अपने कंट्रीज की चीप चीज़ें यूज़ कर रहे हो, जैसे फॉर एग्जाम्पल आपके पास चीप लेबर है, आप किसी ऐसी कंट्री के साथ मिलकर तो जिसके पास चीप रिसोर्सेज हैं, तो चीप आपने चीप लेबर यूज़ किया और चीप रिसोर्सेज यूज़ किए तो आपकी कॉस्ट कम आई, तो ऑब्वियसली आपके प्रॉफिट बढ़ जाता है, तो ये इसके फायदे हैं। ठीक है बेटा, तो यहाँ पे हमने जॉइंट वेंचर कर लिया, तो ग्लोबल एंटरप्राइज कंपनी का समझ में आ गया, मल्टीनेशनल कंपनीज आपको समझ में आ गया, जॉइंट वेंचर्स में आपको बता दिया, और लास्ट हमारा पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। दिस इज अ स्मॉल टॉपिक जो आपको सिर्फ इतना समझना है कि इसमें क्या है। अब आप देखिए नाम से पता चल रहा है पब्लिक प्राइवेट, जो हमने सेक्टर पढ़ा था पब्लिक सेक्टर आपको पता था, मैंने आपको बताया था पब्लिक सेक्टर किससे रिलेटेड था, गवर्नमेंट से, कि गवर्नमेंट जिस सेक्टर में एक्टिव होती है, और प्राइवेट मतलब जो प्राइवेट इंडिविजुअल करते हैं। जब पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर मिलकर कोई काम करते हैं, मिलकर पार्टनरशिप करते हैं, दैट इज नोन एज पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। मीनिंग देखिए, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप रेफर्स टू द इन्वॉल्वमेंट ऑफ प्राइवेट सेक्टर इन द गवर्नमेंट प्रोजेक्ट्स एम एट पब्लिक बेनिफिट, मतलब जब प्राइवेट सेक्टर पब्लिक के साथ मिलके बेनिफिट देते, क्योंकि हमने क्या पढ़ा है, देखिए आप याद कीजिए, आपने प्राइवेट सेक्टर के आपने फर्स्ट फीचर पढ़ा था प्रॉफिट मोटिव, कि प्राइवेट सेक्टर का मेन मोटिव होता है पैसा कमाना, लेकिन जब प्राइवेट सेक्टर पब्लिक सेक्टर का क्या मेन मोटिव, सर्विस मतलब सोशल बेनिफिट, लोगों की जो सोशल सोसाइटी है, लोग हैं उनकी वेलफेयर के लिए, जब प्राइवेट सेक्टर पब्लिक सेक्टर के साथ मिल जाता है फॉर सोशल बेनिफिट, क्योंकि हमने पढ़ा है कि जब भी दोनों मिलकर काम करते हैं तो म्यूचुअल बेनिफिट के लिए करते हैं, यहाँ पे प्राइवेट मिल तो रहा है पब्लिक के साथ लेकिन इसलिए सोशल बेनिफिट के लिए। देखिए पढ़िए, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप रेफर्स टू द इन्वॉल्वमेंट ऑफ प्राइवेट सेक्टर इन द गवर्नमेंट प्रोजेक्ट्स एम्ड एट पब्लिक बेनिफिट इन द फॉर्म ऑफ मैनेजमेंट एक्सपर्टाइज एंड मॉनिटरी कॉन्ट्रीब्यूशन। अभी क्यों मिलता है, क्योंकि हमने पढ़ा है कि प्राइवेट लोगों के पास ज़्यादा अच्छी मैनेजमेंट स्किल्स होती हैं, तो अच्छी मैनेजमेंट स्किल को यूज करके और पब्लिक के पास अच्छा पैसा है, ठीक है, इनके बारे में पढ़ा था, प्राइवेट सेक्टर बारे में पढ़ा था,
not you have studied कि उनके पास financial freedom होती है, उनके पास खूब पैसा होता है, because उनके पास government treasury है, इनके पास खूब सारा पैसा है, private के पास खूब अच्छी management skills हैं, इसके पास skills हैं अच्छी, इसके पास capital है, इनके पास skill नहीं है, skill में ही कम है, इनके पास capital कम है, तो जब जो चीज़ हमारे पास best है, इसका best अच्छी capital, इसका best अच्छी skills, ये दोनों मिलके काम करते हैं public benefit के लिए, that is known as public private partnership, ठीक है? PPP is the long-term partnership between public and private sectors, specifically targeted towards financing, designing, implementing, providing infrastructure facilities that were traditionally provided by public sector. Mainly ये लोग infrastructure, जैसे कि कोई dam बनाना है, कोई road बनानी है, जैसे आप देखते हो कि road जब बनती है, कोई किसी particular state में कोई लंबी सी road बनी, तो उस road पे toll tax वगैरह होता है, तो वो किसलिए होता है कि government किसी private firm के साथ मिलके वो road बनाती है, private जो भी private firm है वो government के help करती है, उनके लिए अच्छे road बना करती है, और उसको toll tax से वो लोग पैसे इकट्ठे करके जब उनका पैसा पूरा हो जाता है तो toll tax बंद हो जाता है, तो जब कोई infrastructure की कोई चीज़ होती है तब mostly हम देखते हैं कि PPP वहाँ पे important होती है, ठीक है? तो इसमें आपको इतना ही करना है, लेकिन एग्जाम्पल के लिए भी आपको ट्रांसपोर्ट, रोड, रेलवे, स्कूल, बिजनेस, एजुकेशन, हेल्थ केयर, वेस्ट मैनेजमेंट, इसमें नीचे जो फीचर्स वगैरह दी है आपको मीन करना है, आपको सिर्फ इसका मीनिंग करना है जो मैंने आपको बताया कि जब इसका मीनिंग में सिर्फ इतना करना है कि जब प्राइवेट सेक्टर पब्लिक के साथ मिलता है, प्राइवेट सेक्टर अपनी स्किल्स यूज करता है, पब्लिक सेक्टर का पैसा लगता है और मिलकर वो लोग सोशल बेनिफिट के लिए काम करते हैं, मेनली इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए, तो उसको कहते हैं दिस इज द ओनली थिंग यू हैव टू डू दिस फॉर द डेफिनेशन, ठीक है? सो टुडे वी हैव कवर्ड द लास्ट, सो नाउ वी हैव फिनिश्ड आवर थर्ड यूनिट. In this, we have covered global enterprise, multinational companies, joint ventures, public, private, partnership. I hope you have understood all the things. Just go through it once again and you can ask me any doubt. In the next video, we will start our fourth.